हाय सो काफ़ी सारे पेरेंट्स ने हमसे पूछा था फोनिक्स जो है वो बच्चों को कैसे पढ़ाना है। मैं बहुत ही सिंपल तरीका दिखाने वाली हूँ बिकॉज मैं भी कोई ट्रेंड टीचर नहीं हूँ, बट हम शिवन्या को जैसे पढ़ाते हैं मैं वो आपको दिखाने वाली हूँ। तो मेरे पास ये फ्लैश कार्ड्स हैं क्लास मॉनिटर के, आप ये खुद से भी घर पे बना सकते हो। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो मुझे लगता है वो हमेशा आपको करना चाहिए वो ये है कि कैपिटल ए और स्मॉल ए या कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर ना एक ही फ्लैश कार्ड में होना चाहिए ताकि बच्चे के दिमाग में वो रजिस्टर कर जाए। ओके, नाउ कम ऑन। ए, इसका साउंड ए, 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 वेरी गुड। बी, इसका साउंड ब, ब, बटरफ्लाई ब, ब, वेरी गुड। सी, इसका साउंड क, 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 वेरी गुड। डी, इसका साउंड ड, डॉग वाला ड, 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 मैं ऐसे एक्शंस क्यों कर रही हूँ ताकि वो कॉपी करे एंड वो एक्शंस के वजह से वो साउंड को याद रखे। डॉग, डॉग कैसे मुंह करता है ड, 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 ड। ओके, वेरी गुड। नेक्स्ट इज ई, ए, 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 ए। एक अपन तोड़ते ना, एक ऐसे तोड़ते ना, ए, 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 वेरी गुड। नेक्स्ट इज एफ, फो, फो, yes, exactly, very good. Next is G, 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 gala, gala, g, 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 very good. H, ha, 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 hat ka ha, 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 very good. Next is I, इसका sound E, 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 igloo, iguana. All right, iguana. All right, this is J. इसका साउंड j, इसका साउंड ज, ज, जैम खाते ना अपन, ज, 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 वाओ। ओके, इसका जेली, जेलीफिश। के, क, क, काइट उड़ाते ना अपन, क, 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 वेरी गुड। ये है एल, इसका साउंड ल, ल, लॉलीपॉप खाते ना, ल, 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 वेरी गुड। ये है एम, वेरी गुड। इसका साउंड क्या होगा, एम का साउंड म, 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 वेरी गुड। ये एन, एन का साउंड न, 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 अपन नो बोलते ना, नो, वैसे न। ओके, वेरी गुड। इसका साउंड ओ, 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 मुंह को ओ बना दिया अपन ने, ओ, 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 वेरी गुड। ये क्या है, पी, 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 अपन पी करने जाते हैं ना, उसको वो पी से होता है, सो उसका साउंड क्या है, पी, पी, वेरी गुड। ये क्या है, क्यू, हाँ, क्यू का साउंड क्व, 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 क्वीन होती है ना, क्राउन पहनती है, क्व, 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 वेरी गुड। ये क्या है, रेनबो का आर, र, र, आर, हाँ, र, बोलो उसका साउंड क्या है, र, र, वेरी गुड। बाद में ये क्या है, एस, एस फॉर ओके, स्नेल, स, स, स। ये क्या है, टी, ट, टी, ट, है ना, हाँ, ट, ट, टीथ, ट, ट, ठीक है। ये यू, अम्ब्रेला, अम्ब्रेला खोलते ना अपन, अ, अ, हाँ बोलो अ, अ, दैट इज अम्ब्रेला, राइट। ये क्या है, वी, वी फॉर vulture, वो, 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 वी का साउंड क्या है, वो, वेरी गुड। नेक्स्ट इज डब्ल्यू, डब्ल्यू फॉर वॉच, वाटरमेलन, वो, वो,
अच्छा टाइम है, वाह वाह। तो वो वी का डब्ल्यू का साउंड क्या हुआ? वेरी गुड। ये साउंड क्या है? ये क्या है? एक्स। देखो मैंने बनाया। यस। वेरी गुड। ये साउंड क्या है? वाई। वाई का साउंड यो य य य य य य याहू करते ना अपन ऐसा, य करो। वेरी गुड। ये क्या है? जेड। जेड का साउंड ज ज ज ज जेब्रा।